મોટી થયેલી દીકરીની સંભાળ લેવા અને પાછલી જિંદગીમાં સહારો મળી રહે તે માટે બીજા લગ્ન કર્યા હતા જેથી તેમણે વડોદરા રહેતા કાકાને જાણ કરી હતી નવેમ્બર બે હજાર ચોવીસમાં પ્રકાશ પંડ્યા તેમના નાના ભાઈ ખુશાલ તથા કાકા જયસુખ પંડ્યા વડોદરા ગયા હતા અહીંયા તેમણે સીમા પટેલ નામની મહિલાને મુસ્કાન મરાવી નામની યુવતી બતાવી હતી મુસ્કાનના કોઈ સંબંધી નહીં હોવાનું અને પોતે જ તેને મોટી કરી હોય લગ્ન માટે બે પોઈન્ટ એકવીસ લાખમાં લગ્ન કર્યા હતા લગ્નના દસ જ દિવસમાં સીમાએ ફોન કરીને માનતા પૂરી કરવાનું કહી મુસ્કાનને વડોદરા બોલાવી હતી ત્યાંથી તે નાસી ગઈ હતી આ અંગે વરાછા પોલીસે ગુનો નોંધી તપાસ આદરી હતી તે દરમિયાનમાં વરાછા પીએસઆઈ ઈજી પરમારને બાતમી મળી હતી કે નાગપુરથી લૂંટેરી દુલ્હન મુસ્કાન અમદાવાદ વકીલને મળવા માટે જઈ રહી છે પોલીસે વોચ ગોઠવીને સુરતમાંથી લૂંટેરી દુલ્હન મુસ્કાન કુમાર આસાડુ મરાવી નગર કંટ્રોલવાડી નાગપુર મૂળ મધ્યપ્રદેશની રહેવાસી છે તેને ઝડપી પાડી છે कुछ दिन पहले वराछा पुलिस स्टेशन के विस्तार में एक लुटेरी दुल्हन का केस हमारे सामने आया था जिसमें एक फरियादी जो ओल्ड एज फरियादी उन्होंने फरियाद दाखिल की थी इसमें जो आ, मामला ऐसा है कि जो भोग बनना है जिसकी डेथ हो गई आ, ये श्रद्धा पैलेस में रहते थे इनका नाम प्रकाश हसमुख भाई पंड्या है और आ, इनकी पहली वाइफ जो थी 2007 में गुम हो गई थी और द, इनकी बेटी थी तो उन बेटी का सार संभाल करने के लिए ये इन्होंने दूसरी शादी करने का प्लान किया था लेकिन दूसरी लड़की इनको मिल नहीं रही थी तो इन्होंने बरोड़ा में कॉन्टेक्ट किया अपने किसी रिलेटिव के साथ और लोगों से बातचीत करके इनमें पता चला कि वहाँ पे एक लड़की है सीमा पटेल उसका नाम मुस्कान यानी सीमा पटेल है और सीमा पटेल ने इससे शादी करने के लिए तैयार हुई और इससे दो टू तो पॉइंट टू वन लैख दो लाख इक्कीस हज़ार रुपये लिए शादी करने के लिए शादी के दस दिन के बाद मनता पूरी करने के लिए ये वापस गई अपने ऐसा बोला कि मुझे मन्नता पूरी करने के लिए वापस बड़ोड़ा जाना है और वहाँ बरोड़ा जाके वहाँ से फरार हो गई इससे जो भूख बनना है वो डिप्रेशन में काफ़ी आ गए और डिप्रेशन में आके उनको हार्ट अटैक आ, हार आ गया और उनकी डेथ हो गई परिवारजनों ने हमारे पास फरियाद दाखिल की थी इसमें हमने काफ़ी गंभीर तपास करते हुए आ, हमने पहले दो आरोपियों को पकड़ा था एक्सटॉशन का केस दाखिल किया था और इसमें हमने मुस्कान सीमा पटेल जो है उसको हमने अभी अहमदाबाद से पकड़ा है और ये नागपुर से अहमदाबाद आ रही थी अपने वकील से मिलने के लिए हमें ये बातें मिली थी और इसमें हमने तपास करते हुए मुस्कान को पकड़ा है और आगे की कार्रवाई हम इसमें कर रहे हैं सरने पहले भी कोई किसी के साथ ऐसा, चीटिंग हुआ, ऐसा। इसका एम ओ ये पूरी गैंग एक लग रही है जिसमें ये पहले भी किसी को चीटिंग कर रहे हैं इसलिए हम इसमें तपास कर रहे हैं और जो भी कोई अगर हमें कुछ मिलता है इनके मोबाइल डेटा से जो भी हम एनालिसिस करेंगे जो भी फरियादी अगर हमें कोई सामने आता है तो हम उसमें फरियाद दाखिल करके आग कायदे से करवाए